बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं पुणी आसुची नुआ अपडेट। आज किछि जिले में बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा जारी। आसंता काली ठारू पुणी बढ़िबो वर्षार परिमाण। सेपटे बात्या नहीं बढ़ुची भय। 21-22 रे तांडव, 23 रे करिपारे लैंडफॉल। सेपटे बात्यार रूप नेब घूर्णिबलय। सतर्क कराइला अमेरिका मॉडल। ओडिशा पई विपद बढ़िला, बसिला प्रस्तुति बैठक। सतर्क हुआ आसुची बात्या। एही सब जिला को हाई अलर्ट जारी। हेलो फ्रेंड्स, मु शक्ति आपण देखुचंती आजिर ताजा खबर। तेबे याकु नै कोन रहुची डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आजिर वीडियो रे आपण माने जानि परिबे। आपण माने जानिबा पई वीडियो को शेष पर्यंत देखतु। ता पूर्वरु वीडियो को लाइक करे सहित अलगा सांग साथी मन को वीडियो को शेयर करनियतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुचंती, पूर्वरु केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करहाती, तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बज रखतांतु। तबे बात्यार रूप नेब घूर्णिबलय। सतर्क कराइला अमेरिका मॉडल। अक्टोबर रे बात्या भय। संभाव्य बात्या को आज बसिची गुरुत्वपूर्ण बैठक। अपराह्न 1 लोकसभा भवन कन्फरेन्सन हॉल रे होईची आलोचना। मुख्य शासन सचिव सुरेश महापात्र बैठक रे अध्यक्षता करिसंती। सेहिपरि एसआरसी अग्निशम डीजी समेत बैठक रे शामिल होइतिले भारतीय पानीपागर केन्द्र महानिर्देशक मृत्युंजय महापात्र। संभाव्य बात्या रे आकलन करिछि अमेरिका मॉडल जीएफएस। आसंता 17 तारिख रे बंगोपसागर रे सृष्टि हो घूर्णिबलय। पर यह अधिक घनीभूत होई 22 किंबा 23 तारिख बेलू बात्यार रूप नेबार संभव रही बोली अमेरिका मॉडल जीएफएस आकलन करथिला। तेबे बात्या नहीं पाग अनुकूल रही बोली कहते पानीपाग विज्ञानी। तेबे अक्टोबर तृतीय सप्ताह बेलू बात्या आशंका क्रमशः दृढ़ीभूत होबार लगी। अति भीषण रूप नेब बात्या। अन्य किछि मॉडल 21-22 तारिख मध्य पारादीपरू बालेश्वर भितर माड़ होबार संभव रही बोली दर्शाइथिबा बेले अंतर्जातीय पानीपाग संस्था ट्रॉपिकल टी-डिबिटस पूर्वानुमान चित्र रे एभली आकलन कर जाउछे। तबे एही विदेशी पानीपाग पूर्वानुमान चित्र देखिले जना पड़ुछि आसंता 16 तारिख किंबा 17 तारिख रे अंडमान उपकूल पश्चिम रे लघुचाप सृष्टि हेबो। समुद्र पतन तापमात्रा 29 रु 30 डिग्री सेल्सियस थिबो। लघुचाप घनीभूत हेबा पई एहा अनुकूल रहिछे। स्थल भागरे माड़ हेबा पूर्वरु प्राय 5 दिन एही समुद्र भितरे रही बळ गुटाइबो। संभाव्य चित्र रे वायु चाप जेभली ह्रास पाइछि ताहा भयंकर रूप नेबार आशंका को बढ़ाउछे। तबे संभाव्य चित्रु जना पड़ुछि 18 तारिख राति रे यह बात्यार रूप नहीं पारे। सेतबेले वायुर चाप जहाँकि एयर प्रेशर 977 थई पारे। 19 तारिख बेलू आहुरी अधिक घनीभूत हेबो। क्रमशः मुहाइब ओडिशा उपकूल आड़कू। तबे 19 रे वायुर चाप कमी 947 होई जिवो। 20 तारिख को वायुर चाप 926 थिबो। सेतबेले यह ओडिशा उपकूल पाखापाखि रहिथिबो। वायुर चाप जेभली ह्रास पाउछि एथिरो अनुमान कर जाउछि संभाव्य बात्या सेतबेले अति भयंकर हेबो, जहाँकि एक्सट्रीमली सिवियर साइक्लोनिक रूप नहीं पारे। जहाँकि 20 तारिख ही यह ओडिशा उपकूल रे घसी हेबार संभव रही। 21 तारिख बेलू ओडिशा उपकूल रे स्थलभाग को पशिबो। पारादीपरू बालेश्वर मध्य माड़ हेबो बोली ट्रॉपिकल टी-डिबिटस पूर्वानुमान मानचित्र दर्शाउछि। स्थलभाग रे प्रवेश पर क्रमे दुर्बल होई मध्य ओडिशा दे पश्चिम ओडिशा दिग को जीव। विदेशी पानीपाग संस्था wind.com दर्शाइथिबा संभाव्य चित्र भी बात्या हेबा नै आशंका रही। 19 तारिख बेलू संभाव्य लघुचाप घनीभूत होई समुद्र भितर बात्या अवस्था थिबो बोली एही चित्ररू अनुमान करा जाउछे। तबे एसबु केवल फ्राक आकलन। लघुचाप सृष्टि होबा परे स्थिति अधिक स्पष्ट हेबो। तबे ए जाय भारतीय पानीपाग विभाग एने कोनोसी पूर्वानुमान करिनथिबा बेले अमेरिकार स्काईमेट एपरी आकलन करिछि। तेबे बालेश्वर पारादीप पुरी जिला को सतर्क सूचना जारी कर जाइछि। तेबे एथिला बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं। आग को नुआ लेटेस्ट अपडेट रिपोर्ट सर्वप्रथमे जानिबा पई हमर चैनल सहित जोड़ी रहंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आउ एक नुआ वीडियो रे। से पर्यंत मु रहिली जय जगन्नाथ।